अगर आप 2022 में जीपीयू के बढ़ते प्राइस से परेशान हैं और अगर आप अपना पीसी बिल्ड बनाना चाह रहे हैं वो भी विदाउट जीपीयू, तो आपको सबसे पहले देखना चाहिए कि आप किस तरह गेम्स खेलते हैं। क्योंकि हमने जब कुछ पॉपुलर आईजीपीयूज के ऊपर कई गेम्स को बेंचमार्क किया, जैसे कि वैलोरेंट और सीएसगो जैसी गेम्स को जो हमने बेंचमार्क किया, तो हमने यहाँ पर काफी अच्छे जो है प्लेएबल एफपीएस देखने को मिले। स्पेशली अगर आप लो टू मीडियम सेटिंग्स में इन गेम्स को खेलते हैं तो आप आराम से 100+ एफपीएस जो है अचीव कर सकते हैं। लेकिन जब हमने इन आईजीपीयूज के ऊपर ट्रिपल ए टाइटल गेम जैसे कि शैडो ऑफ द टूम रेडर और असैसिन क्रीड वैलहैला को खेला, तब हमें मुश्किल से 30+ एफपीएस देखने को मिले। तो डेफिनेटली आप इन आईजीपीयूज की तरफ जा सकते हैं अगर आप हाई एफपीएस गेम खेलना पसंद करते हैं या फिर आप एक ई स्पोर्ट्स प्लेयर हैं तो। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपका पीसी बिल्ड कोई एक्सपर्ट बनाए, तो आप डेफिनेटली हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं और आज ही बाय कर सकते हैं अपने लिए अपना ड्रीम पीसी बिल्ड।